हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। आशा करते हैं कि आपको अच्छा होंगे। आज मेरा टाइपिंग टेस्ट था, मैंने CHSL टीयर 3 का। और टाइप 3 हुआ था, टाइप 3 मैंने सॉरी टीयर 3 था स्किल टेस्ट। और बिहार वाले का सबका सेंटर पटना ही होगा और मेरा भी सेंटर पटना था। और एग्ज़ाम अच्छा गया मेरा, मैं टाइपिंग हो गया, क्वालिफाई हो गया। और मेरा जब टाइपिंग हुआ तो पहले 10 मिनट का मॉक था, उसके बाद 3 मिनट गैप था, उसके बाद एक्चुअल टाइपिंग था, उसके बाद 3 मिनट फिर वो वेरिफिकेशन करना था मदर नेम देकर उसका। तो तो और कुछ नहीं। जब हुआ एक्चुअल टाइपिंग, मैंने मॉक हुआ तो मैं 10 मिनट में कितना कर पाया, 1651 स्ट्रोक कर पाया, जो कि मैंने 9 ही मिनट में कर लिया था। शायद लगता है कोई लाइन छूट गया होगा बीच में, मैंने ध्यान नहीं दिया। लेकिन जब एक्चुअल उसके बाद जब 3 मिनट का गैप हुआ, उसके बाद जब एक्चुअल टाइपिंग हुआ तो मैंने 1750 की वर्ड की स्ट्रोक टाइप किया। तो मुझे डर लग रहा था, पता नहीं उसके बाद भी स्ट्रोक काम कर रहा था। तो मुझे उसका टाइम खत्म हो गया, मुझे तब भी लगा था पता नहीं क्या हुआ नहीं हुआ। तो मैंने देखा लाइन, उतना में समय बीत गया, कहीं मिस तो नहीं हुआ, लेकिन तब समय बीत गया। तो तब उसके बाद वेरिफिकेशन मांगा मैंने मदर्स नेम देकर, तो उसको मदर वेरिफिकेशन किया। उसके बाद टाइम जब ख़त्म हुआ तो जो पूरा चार्ट आता है बन के, तो वहाँ पे देखिए जो मॉक का दिखा रहा था 16 का, उसमें एक्चुअल जो था वो 1755 था। तो हुआ जो, चलो हो गया, टाइपिंग हो गया। अब देखते हैं फाइनल में क्या होता है। एक्चुअली मेरा स्कोर है 205 पॉइंट समथिंग है। EW से देखते हैं, पिछला बार तो नहीं हुआ था, पिछला बार डिग्री तक गए था, इस बार डिग्री तक जाएंगे। देखते हैं फाइनल में क्या उम्मीद है। और आप लोगों का भी टाइपिंग अच्छा गया होगा होगा तो अपना अपना स्कोर कमेंट करिएगा और शेयर करिएगा कैसा गया टाइपिंग एक्सपीरियंस बताइएगा। और बहुत कम स्कोर वाले भी थे और अच्छे स्कोर वाले भी थे, दोनों थे। तो देखते हैं अब क्या होता है फाइनल। तो रिजल्ट का वेट है। ठीक है, अब तो अब सिर्फ एक ही एग्ज़ाम है, SSC सीजन में, और आप लोगों का भी वही होगा। तो उसी का अच्छा से तैयारी करिए अब। और ऑल द बेस्ट सीजन मेंस के लिए, अच्छे से करिए। तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक